उदयाचल जंगल में एक सफेद रंग की कौवा रहती थी। उसे सभी पक्षी गोरी कौवा के नाम से जानते थे। उसने 3 अंडे दिए थे और उसे अपने अंडों में से बच्चों के निकलने का बेसब्री से इंतजार था। गोरी कौवा बोली, मेरे प्यारे प्यारे लाडले बच्चों, अब मुझे सब्र नहीं हो रहा है। तुम जल्दी से जल्दी बाहर आ जाओ। तुम्हारी प्यारी आवाज सुनने के लिए मेरे कान तरस रहे हैं। जब तुम माँ कहकर बोलोगे तब मेरे कान में जैसे अमृत घोलेगा। एक कोयल गोरी कौवा की बात बड़े ही ध्यान से सुन रही थी। उसे भी अंडा देना था और वो गोरी कौवा के पास पहुंच गई। बहन, आप बड़ी किस्मत वाली है। अब जल्दी ही आपके अंडों में से प्यारे प्यारे बच्चे बाहर आएंगे। वे सभी बाहर निकलकर आपका मनोरंजन करेंगे और आपका दिल बहलाएंगे। आपको जब भी बाहर जाना हो, कुछ लाना हो तो आप मुझे बताइए। मैं आपके अंडों की रक्षा के लिए यहाँ बैठी रहूंगी। गोरी कौवा बोली, कोयल बहन, ये तो तुमने बहुत अपनेपन से भरी हुई बात कही। मुझे एक अच्छा साथ और सहारा मिल गया। अब मैं तुम्हारे ऊपर विश्वास करके कहीं भी जा सकती हूँ। कुछ देर के बाद गोरी कौवा कुछ खाने पीने की तलाश में वहां से जाने के लिए तैयार हो गई। उसने कोयल को इशारा किया और अपने पास बुला लिया। कोयल बोली, कौवा बहन, तुम निश्चिंत होकर जाओ। जंगल में घूमकर खाओ, फिर आराम से आओ। मैं यहाँ पे तुम्हारे अंडों की रक्षा करूंगी। गोरी कौवा वहां से उड़कर जंगल की तरफ चली गई और कोयल उसके घोंसले में बैठ गई। कोयल ने अच्छा मौका देखकर वहीं पर एक अंडा दे दिया और गोरी कौवा का इंतजार करने लगी। कुछ देर के बाद गोरी कौवा आ गई और उसने कोयल को धन्यवाद देते हुए अपने घोंसले पर नजर डाली तो वो चौंक गई। वहां 3 अंडों की जगह पर 4 अंडे दिखाई पड़े। गोरी कौवा बोली, अरे, ये एक अंडा बढ़ कैसे गया? यह ऊपर वाले का चमत्कार है। मैंने इससे पहले भी ऐसे चमत्कार देखे हैं। तुम्हारी किस्मत अच्छी है जो तुम्हें एक चमत्कारी बच्चा मिल गया है। दूसरे ही दिन गोरी कौवा के अंडे से एक काले रंग का बच्चा बाहर निकल आया। गोरी कौवा बोली, मेरे प्यारे बच्चे, तुम्हारा इस दुनिया में स्वागत है। तुम्हारा नाम सलोना है। अब तुम्हारे बाद दूसरे भी बच्चे आ रहे हैं। इतने में अगले अंडे में से एक सफेद रंग की चूजा बाहर आ गई। गोरी कौवा बोली, आओ प्यारी गुड़िया, आओ, खेलो कूदो, मन बहलाओ। इसके बाद फिर से 2 काले रंग के नर और मादा चूजे बाहर आ गए। गोरी कौवा अपने चारों बच्चों को समान रूप से प्यार देने लगी। कोयल भी बीच बीच में आकर बच्चों की देखभाल करती थी। वे चारों बच्चे बड़े होने लगे। उसमें से एक बच्ची जो कोयल थी वो कोयल की तरह दिखने लगी। उसका नाम सुरीली रख दिया गया। वो जैसी ही थी वो अपनी प्यारी सुरीली आवाज सुनाकर सबको खुश कर देती थी। गोरी कौवा उसे भी उतना ही प्यार करती थी जितना कि अन्य बच्चों से करती थी। गोरी कौवा बोली, यह सब परमपिता परमेश्वर की कृपा है। इन प्यारे बच्चों के साथ रहने पर जो आनंद मिलता है वह स्वर्ग सुख से भी बढ़कर है। उसकी आवाज उसकी असली माँ कोयल के भी कानों में पहुंच जाती थी। कोयल अक्सर उड़कर उसके पास आ जाती थी। एक दिन कोयल गोरी कौवा के घोंसले में पहुंची और सुरीली से प्यार करने लगी। सफेद रंग की चूजा गुड़िया सोचने लगी और कोयल से पूछ बैठी। गुड़िया ने कहा, चाची, एक बात बताइए कि आप सुरीली से ही बहुत प्यार क्यों करती है? सुरीली की आवाज बहुत प्यारी है, शायद इसीलिए आप उससे प्यार करती है। कोयल इस प्रश्न का उत्तर नहीं दे पाई। इतने में वहां गोरी कौवा आ गई। गोरी कौवा ने कहा, कोयल बहन, मैं जानती हूँ कि सुरीली आप ही की बेटी है। आपको अपने बच्ची से बहुत प्यार है। आपका इस पर अधिकार है। आप इसे ले जा सकते हैं। मैं जानती हूँ चौथा अंडा आप ही का था। कोयल ने कहा, हाँ बहन, तुम सही कह रही हो। मैं स्वार्थी हूँ, मतलबी और आलसी हूँ। मैंने अपने लिए घोंसला भी नहीं बनाया और अपने अंडों को तुम्हारे पास रख दिया। तुमने इसे पाला, अब तुम्हारा ही अधिकार इस पे है। बहन, तुम्हारा अधिकार सबसे ऊपर है। तुम इसकी वास्तविक माँ हो। सुरीली बिटिया, यही तुम्हारी असली जन्म देने वाली माँ है। इनके साथ जाओ, इन्हें संतान का सुख प्रदान करो। सुरीली बोली, नहीं माँ, मैं तुम्हें छोड़कर किसी के पास भी नहीं जाऊंगी। मेरी असली माँ तुम ही हो।
मैं तुमसे दूर नहीं रह सकती। यह चाची हमारे पास घोंसला बनाकर रह सकती है, लेकिन मैं तुम्हारे घोंसले में ही रहूंगी। गोरी कौवा बोली, हाँ बहन, यही पास में ही घोंसला बना लो और सभी बच्चों का ध्यान रखो। कोयल ने आलस का त्याग कर अपने लिए एक अच्छा सा घोंसला बनाया। गोरी कौवा और बच्चों ने भी उसकी मदद की। उसके अपने अंडे से भी बच्चे हुए और वे अपनी सुरीली आवाज से आसपास आनंदमय वातावरण बना देते थे। गोरी कौवा सभी बच्चों पर प्यार और ममता लुटा रही थी। कोयल गोरी कौवा की भावना, ममता और उपकार को कभी नहीं भूल पाई।